एक शांतिपूर्ण गांव था जहां हरे भरे खेतों के बीच बच्चे खेलते और किसान दिन भर मेहनत करते। एक रात जब चांद की रोशनी जंगल को चांदी सा चमका रही थी, तो जंगल से एक विशाल शेर निकला। उसकी दहाड़ ने पूरे गांव को थर्रा दिया। गांव वाले डर से कांपने लगे, बच्चे रोने लगे, औरतें घरों में छिप गईं। सुबह होते ही पंचायत बुलाई गई। बुजुर्ग रामू काका ने कहा, डरना नहीं, शेर भूखा होगा। लेकिन लाला ने सुझाव दिया, हमें हथियार उठाने चाहिए। बहस छिड़ गई। तभी छोटी सी लड़की मीरा आगे आई। वह बोली, शेर को मारना गलत है, चलो उसे भोजन देकर भगाते हैं। सब सहमत हुए।